हेलो वो महारानी, बाहर बारिश होथे, दे के दे तोर बर मस्त गरम गरम चाय बना के लाए हूँ मैं। पी के बता कैसे बने हैं। अगर एक संग मस्त गरम गरम बड़ा भजिया हो जाती तो मजा आ जाती जी। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। जाना था जी, बना मुँह खा लूँ। अब मैं तुझसे मजाक भी नहीं कर सकूँ का? रहन दे, चाय पी के मैं खुश हूँ। अब आए ना लाइन पे।